फ्रेंड्स, मैं इंदु। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम आप सभी के लिए लाए हैं पालक पनीर कोफ्ता करी, जिसे बनाना बहुत आसान है और ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब कोफ्ता बनता है। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ खा सकते हैं और ये कोफ्ते इतने नरम बनते हैं कि ये मुंह में डालते ही घुल जाएंगे। ये कोफ्ते देख के आपके मुँह में पानी आ गया है ना? तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने 250 ग्राम पनीर लिया है, 1 हरी मिर्च लिया है, 1 इंच अदरक लिया है, 1 छिली हुई प्याज लिया है और 200 ग्राम हमने पालक लिया है। इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम पनीर को कद्दूकस कर लेंगे और इन सबको काट लेंगे। यहाँ पे देखिए हमने पालक को बारीक काट लिया, प्याज को भी काट लिया और पनीर को कद्दूकस कर लिया। और जो अदरक हरी मिर्च लिया था ना, इसको भी हमने बारीक काट लिया है। अब हम लेंगे एक बाउल, इसमें हम पालक को डाल देंगे। यहाँ पे देखिए हमने इसमें पालक को डाल दिया। अब इसके बाद इसमें हम पनीर जो कद्दूकस करके लिए हैं, इसको भी इसमें डाल देंगे। अब इसके बाद हम डालेंगे 50 ग्राम बेसन। यहाँ पे देखिए हमने 50 ग्राम बेसन लिया है, इसको भी इसमें डाल दिया। अब हम डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटा हुआ अदरक, हरी मिर्च, जो हमने एक बारीक कटा हुआ अदरक हरी मिर्च लिया था ना, उसको इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। यहाँ पे देखिए हमने 1 चम्मच हल्दी पाउडर डाला, 1 चम्मच धनिया पाउडर और 1 चम्मच गरम मसाला। अब यहाँ पे हम डालेंगे 1/4 चम्मच काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च के पाउडर से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, आप काली मिर्च पाउडर ज़रूर डालें। अब इसके बाद इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक डाल के इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। इसका एक डो लगा लेंगे। इसमें हमें पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। पालक में थोड़ा बहुत पानी रहता है, पनीर में भी थोड़ा बहुत रहता है, तो ये बड़े आसानी से इसका एक अच्छे से डो लग जाएगा। यहाँ पर देखिए हमने इसका डो लगा लिया, एकदम अच्छे से लग गया है। अब हम कोफ्ते बनाने के लिए इसकी गोलियाँ बनाएंगे। यहाँ पर देखिए हमने थोड़ा सा ये बैटर को लिया, ऐसे घुमाया, इसकी गोलियां बन गई। ये देखा कितनी आसानी से गोलियां बन रही है, ये बहुत जल्दी बन जा रही हैं। ये देखिए हमने थोड़ा सा डो लिया, लेने के बाद इसको दबा के ऐसे बना लिया। ये कितनी जल्दी बन रही है ना? इसे बनाना कितना आसान है। यहाँ पे देखिए हमने सभी कोफ्ते बना लिए हैं। अब इसको हम तेल में फ्राई करेंगे। तेल को हमने पहले से ही गर्म करके रखा है। अब इसमें एक एक कोफ्ते डाल के हम कोफ्ते को फ्राई कर लेंगे। शुरू में जब हम कोफ्ते डाल रहे हों तो तेल एकदम मीडियम फ्लेम पे होना चाहिए, बहुत ज़्यादा तेल गर्म नहीं होना चाहिए। हमें एक बार में बहुत ज़्यादा कोफ्ते नहीं डालने हैं, इतना डालें कि उसमें काफ़ी जगह बची रहे, नहीं तो हमारे कोफ्ते इकट्ठा होकर फूटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इसको हम अभी 1 मिनट तक छेड़े नहीं देखा आपने डालने के बाद। जब थोड़ा सा ये लगा कि हमको नीचे से सिक गए हैं, तब इसको हम पलट देंगे नीचे से, ये देखिए। और इसको हम लगातार ऐसे आराम से बचा के चलाते रहेंगे ताकि हमारे कोफ्ते टूटे ना। ये देखिए चलाते रहेंगे इसको। अगर हम नहीं चलाएंगे लगातार इसको, तो ये एक तरफ से ज़्यादा सिक जाएंगे। फिर ज़्यादा सिक जाएंगे तो इसका कलर एक जैसे नहीं आएगा, फिर देखने में अच्छा नहीं लगेगा। यहाँ पे देखिए अब कोफ्ते लगभग फ्राई हो चुके हैं। अब इसको हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए कोफ्ते का कलर कितना अच्छा आया है, एक ही जैसा आया है ना? तो इसको हम फ्राई करके बाहर निकाल लिए। अब बाकी के बचे कोफ्ते को भी हम फ्राई कर लेंगे। अब हम रखेंगे गैस पे एक लोहे की कढ़ाई। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। तेल हमें बिल्कुल थोड़ा सा डालना है और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा इंच कटा हुआ अदरक और 1 पोती छिला हुआ लहसुन। इसको डाल के हम फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए हम थोड़ा सा सूखा नारियल डाल रहे हैं। ये लगभग 1-1.5 इंच जितना नारियल सूखा डाल दिया। इसमें डालने के बाद इसको हम भून लेंगे, थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे इसका कलर चेंज होने तक। ये देखिए अब इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। यहाँ पे देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे 2 मीडियम साइज़ की कटे हुए प्याज। ये देखिए यहाँ पे हमने प्याज को डाल दिया। अब इसको भी हम फ्राई कर लेंगे। जब तक इसका कलर अच्छे से चेंज नहीं हो जाता तब तक इसको भी हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे देखिए इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है, ये अच्छे से इसका कलर चेंज हो गया। अब इसको हम निकाल लेंगे एक बर्तन में। यहाँ पे देखिए इसको हम निकाल लिया। अब इसके बाद इसी कढ़ाई में हम डालेंगे 3 कटे हुए टमाटर। इसको भी 1-2 मिनट के लिए हम भून लेंगे इसी कढ़ाई में। इसको हमें लोहे की कढ़ाई में ही फ्राई करना है। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो आप लोहे के तवे पे फ्राई कर सकते हो। इससे क्या है कि ना इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए यहाँ पे टमाटर को भी हमने फ्राई करके निकाल लिया है। अब इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे 2-4-10 मिनट के लिए, जब तक ये अच्छे से ठंडा नहीं हो जाता। उसके बाद इसका हम पेस्ट बना लेंगे।
अब हम रखे हैं गैस पे एक कढ़ाई, इसमें हम डाले हैं 2-3 चम्मच बड़े चम्मच सरसों का तेल। ये तेल एकदम अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे 1 दालचीनी का टुकड़ा, 2 बड़ी इलायची, 1 चम्मच जीरा। इन सब चीज़ों को अब हम चिटकने देंगे। यहाँ पे देखिए मसाले अच्छे से चिटक गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। जब हम हल्दी पाउडर डाल रहे हैं तो हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अगर हम गैस ऑन पे ही डालेंगे तो ये मसाले हमारे जल जाएंगे, तो इसलिए हमें गैस बंद करके ही डालना है। अब इसमें हम डालेंगे ये जो टमाटर और प्याज को फ्राई किया था ना, उसका पेस्ट बना लिया है, इसको इसमें डाल देंगे। डालने के बाद इसको हम 1-2 मिनट के लिए इसको फ्राई करेंगे। यहाँ पे देखिए इसको हम अच्छे से मिला लिए और इसको फ्राई करेंगे। अब हमने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और इसको 1-2 मिनट तक हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। इसको फ्राई करते हुए हमें लगभग 2 मिनट हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। यहाँ पे देखिए हमने 1 चम्मच खूब भर के धनिया पाउडर लिया है, थोड़ा सा और लिया धनिया पाउडर, टोटल हमने 1.5 चम्मच धनिया पाउडर लिया है। अब इसके बाद इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच भर के गरम मसाला और 1 चम्मच भर के ये जीरा पाउडर डाल के इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। इसको हम मसाले के साथ फ्राई करेंगे। कब तक फ्राई करेंगे कि जब तक इसमें से साइड से तेल नहीं निकलने लगेगा, ये हमारे मसाले इकट्ठा नहीं होने लगेंगे। इसको हमें तब तक फ्राई करते रहना है और गैस का फ्लेम कभी मीडियम कर देना है, कभी लो कर देना है, कभी हाई करते रहना है। ये देखिए ये इकट्ठा होने हमारे मसाले शुरू हो गए हैं। ये साइड से तेल भी रिलीज होना शुरू हो गया है। ये मसाले अब लगभग पक गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे गर्म पानी। पानी हमें इसमें गर्म ही डालना है। यहाँ पे देखिए हमने 1 लीटर पानी गर्म कर लिया है, इसको डाल दिया। डालने के बाद अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने इसको अच्छे से मिला लिया। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक डाल के इसको हम ढक के रख देंगे पकने के लिए। जब तक इसमें से उबाल नहीं आ जाता तब तक इसको हम ढक के रख देंगे। ये देखिए यहाँ पे इसमें एक बॉयल आ गई है। अब इसका हम ढक्कन खोल के जो हमने कोफ्ते फ्राई करके रखे हैं उसको इसमें हम डाल देंगे। कोफ्ते हमें आराम से डालने हैं, थोड़ा थोड़ा करके डालें। इकट्ठा डालेंगे तो छींटे आपके ऊपर भी आ सकते हैं, हमें आराम से डालने हैं। यहाँ पे देखिए हमने सभी कोफ्ते को डाल दिया। अब इसको हम ढक के रख देंगे पकने के लिए 5 मिनट के लिए, ऐसे छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम पे इसको पकने के लिए। यहाँ पे देखिए हमने इसको ढक के रख दिया। इसको पकते हुए लगभग 5 मिनट हो गया है। अब ये एकदम अच्छे से हमारे कोफ्ते फूल के डबल हो गए हैं, पक गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। यहाँ पे देखिए हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया। हमारे कोफ्ते बनके तैयार हो गए हैं, है ना। कितना ईजी बनाना ये कोफ्ते, ये देखिए कितने अच्छे बने हैं। आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाना, ये कोफ्ते आपको बहुत पसंद आएंगे। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर करना। धन्यवाद।